हेलो मैम। हेलो। आपका नाम क्या है? मेरा नाम भाविका राजवानी है। अच्छा अच्छा, आप कहाँ से हो? मैं न्यू जर्सी से हूँ, अमेरिका से आई हूँ। ओके ओके। एंड मुझे स्कोलियोसिस की प्रॉब्लम है। हाँ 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 हाँ। काफ़ी टाइम से बैक में दुख रहा था, पोस्टर के वजह से मेरी डिलीवरी हुई, मैंने फीडिंग कराया। हाँ। जनवरी में पता चला दैट आई हैव गॉट स्कोलियोसिस एंड बैक बहुत ज़्यादा कर्व्ड है। इट्स अ मेजर प्रॉब्लम एंड उसके वजह से आई कम अच्छा टू यू। अच्छा अच्छा। अच्छा, मेरे बारे में कैसा पता चला आपको? मेरे डैड ने आपको गूगल पे देखा, गूगल से फिर इंस्टाग्राम पे देखा हाँ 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 हाँ। और फिर मुझे इधर लेके आए आपके पास। अच्छा अच्छा, आपका आज हुआ कितना सेटिंग है आज? जी। सेटिंग कितना है आपका आज? आज मेरा है थर्ड थर्ड सेटिंग। है। थर्ड सेटिंग। अच्छा, जो पहले सेटिंग में, जो पहली बार मेरे पास जब आए, हाँ। तो पहले सेटिंग में आपको कैसा फीलिंग हुआ? क्या? 80% ठीक हो गया हाँ। एंड बेस्ट फीलिंग, आई डोंट थिंक मुझे इतना फिजिकली बेटर 8-9 महीने या 1 साल में भी लगा है। ओके, जी। थैंक्स। चलिए, सेटिंग करते हैं अपन। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। रिलैक्स, बिल्कुल फ्री। ओके। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। रिलैक्स, बिल्कुल फ्री छोड़ना है बॉडी को। रिलैक्स। रिलैक्स। लंबा सांस, छोड़िए। बिल्कुल फ्री। रिलैक्स। लंबा सांस लेना है, छोड़ना है। रिलैक्स। रिलैक्स, बिल्कुल फ्री। रिलैक्स। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। बिल्कुल फ्री छोड़ना है, बिल्कुल। रिलैक्स। थोड़ा बस बस। लोअर लेग स्ट्रेट रखना है, बेंडिंग का। यहाँ पकड़िए, इस तरह से छोड़ना नहीं है। टेक इट, ब्रीथ। ब्रीथ आउट, बिल्कुल फ्री। बस बस। टेक इट, ब्रीथ। ब्रीथ आउट, बिल्कुल। नहीं, कोई सी तरह नहीं।
टेक अ ब्रीथ आउट, रिलैक्स। ओके, हाथ को छोड़ना नहीं है, रिलैक्स, बिल्कुल फ्री। सेम ऐसे ही। और लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, बिल्कुल फ्री, बिल्कुल फ्री। बस लंबा सांस, छोड़िए, रिलैक्स। ओके, बिल्कुल फ्री, रिलैक्स, रिलैक्स। रिलैक्स, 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 रिलैक्स। और फिंगर छोड़ना, एल्बो थोड़ा क्लोज करके रखना, यस, इस तरह से। डॉक्टर डर लगता है। नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। ओके, ठीक है, बैठ। ओके, डन। जी, थैंक यू। कैसे लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है ना? हाँ, कितने साल से आपको परेशान थे आप? 3-4 साल से तो ज़्यादा ही हो गए, बट अच्छा। ज़्यादा ज़्यादा बढ़ते गया, हाँ, बढ़ते हाँ, गया, फिर पता चला कि स्कोलियोसिस है। अभी बहुत अच्छा लगा। अमेरिका आप कब जाने वाले हैं? अभी मैं वेडनेसडे को जाऊंगी। वेनेसडे को जाने जी। वाले हैं। आप सेटिस्फाइड है ट्रीटमेंट से? 100%। क्या लोगों को कहना चाहोगे? अमेरिका में अभी यूएस में जाओगे जी, तो वहाँ पे थोड़ा प्रचार करोगे कि नहीं हमारा? बिना आपके बोले ही प्रचार करेंगे, क्योंकि ये ऐसे बेनिफिट है, सबको होना चाहिए ना, सबको होना चाहिए। सबको होना चाहिए। और फर्स्ट खुद सेशन में मैंने आपका देखा था। जी, नहीं, पर 100% वहाँ से जो भी आएगा और जिसको तकलीफ होगी, दे विल कम यहाँ पर 100%। वो आप बिना बोले ही निश्चिंत रहिए। निश्चित रहिए। जी, ठीक है, थैंक यू मैम। थैंक यू डॉक्टर।